सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है और आजकल बहुत सारे लोगों को स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं आ रही हैं। कोल्ड होना अर्थात ज्यादा छींकें आना, नाक बहना, नाक बंद हो जाना, सिर में भारीपन, सर दर्द, आंखों से पानी आना, आंखों में जलन आदि समस्याएं होना इसमें आम बात है। आज की वीडियो में हम आपको ऐसे आसान एक्यूप्रेशर पॉइंट्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिनको कुछ मिनटों तक दबाने मात्र से ही इन सभी समस्याओं में आराम आने लगता है और आप बिना दवाओं के इन समस्याओं से बिना किसी साइड इफेक्ट छुटकारा पा सकते हैं। पहला बिंदु हमारी नाक के पास आता है, नाक के दोनों तरफ, और हम इसे स्वयं ही अपने दोनों हाथों की इंडेक्स फिंगर से प्रेशर दे सकते हैं। प्रेस एंड रिलीज, प्रेस एंड रिलीज, प्रेस एंड रिलीज। इस तरह से 2 मिनट तक इस पर दबाव देंगे जिससे बंद नाक में तुरंत आराम आता है। दूसरा एक्यूप्रेशर पॉइंट हमारी कलाई में आता है, कलाई से 2 उंगली की दूरी पर। इस पॉइंट को इस तरह से दबाव देंगे बारी बारी से दोनों कलाई में, और इसे दबाते ही सिर में भारीपन कम होने लगता है, सिर दर्द पूरी तरह से ठीक हो जाता है। तीसरा एक्यूप्रेशर पॉइंट अत्यंत महत्वपूर्ण है। यह हमारे दोनों हाथों की उंगलियों के टिप्स पर है। इन्हें साइनस पॉइंट्स कहते हैं। इन पर सुबह शाम 2-2 मिनट दबाने से जिन लोगों को अधिकतर जुकाम रहता है, नाक बंद रहती है, छींकें ज्यादा आती है, सभी समस्याओं को बहुत जल्दी ठीक करता है। इस तरह से आप इन बताए गए बिंदुओं पर सुबह शाम या आवश्यकतानुसार सुबह दोपहर शाम भी दबाव दे सकते हैं। इनके कोई साइड इफेक्ट नहीं है।